क्या तुम्हें पता है हमारे पेट कभी कभी गुरगुर क्यों करती है? गुड क्वेश्चन। हाँ तो देखो, हमारे पेट बर्बरिक मीन नाम के एक प्रोसेस के कारण गुड़गुड़ाता है, जो तब होता है जब पेट में मौजूद गैस और लिक्विड चीजें डाइजेस्टिव ट्रैक्ट से गुजरता है, जिसकी कई वजह है। जब हम भूखे रहते हैं तो हमारे ब्रेन पेट को सिग्नल देते हैं रेडी होने के लिए, जिसमें मांसपेशियां सिकुड़ता रहता है, जो हवा और डाइजेस्टिव जूस को चारों ओर धकेल देता है, जिससे गड़गड़ाहट की आवाज पैदा होती है। खाने के बाद भी डाइजेस्टिव सिस्टम खाना को तोड़ता रहता है, जिससे भी गुड़गुड़ाहट होता है। और खाली पेट इस आवाज को बढ़ा देती है, क्योंकि आवाज को दबाने के लिए पेट में सामग्री कम होती है और इसीलिए हमारे पेट गुड़गुड़ करता है।